हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। आज हम बताने वाले हैं कि अगर आपके लैपटॉप के न्यूमेरिक बटन अगर काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है गाइस, तो आप इसको कैसे सेट कर सकते हैं गाइस। ये हमारे साथ भी एक बार फेस हो चुका है एक्चुअली में। जैसे कि हमने क्या हुआ था कि दो ड्राइवर थे हमारे उसमें, ठीक है। सिंपली यहाँ कीबोर्ड के भी ड्राइवर होते हैं, तो हमारे पास कीबोर्ड के दो ड्राइवर थे। सिंपली अगर दूसरा वाला एक बार सेलेक्ट हो गया था तो वो इसके कारण हमारी न्यूमेरिक बटन काम नहीं कर रही थी। तो यही इसी चीज़ के बारे में हम बात करने वाले हैं कि हो सकता है कि आपका भी न्यूमेरिक बटन नहीं काम कर रहा हो, तो इसके पीछे वही रीज़न हो। या कभी कभी ऐसी प्रॉब्लम आती है कि अगर आपका कीबोर्ड का ड्राइवर जो होता है अपडेट नहीं होता है, ओल्ड होता है, तो उसके कारण कुछ एरर आते हैं, कुछ की काम होती हैं, कुछ की नहीं काम होती है। अगर आज ये बताने वाले हैं कि इस वीडियो में आपको ड्राइवर से रिलेटेड जो भी अगर कोई भी प्रॉब्लम है आपके लैपटॉप के कीबोर्ड में, ठीक है, तो आपका ये सॉल्व हो जाएगा। इस तो प्लीज़ इस वीडियो पे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसका सेकंड यानी कि दो स्टेप होगा, ठीक है। आपको दोनों को देखना है, दोनों स्टेप को। दोनों में से किसी एक स्टेप में आपका ये सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। तो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ सिंपली आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर विंडो बटन पे आ जाना है। सिंपली आपको एक चीज़ और बता देते हैं कि विंडो 11 है, सेम चीज़ें विंडो 10 में भी फॉलो होंगी, विंडो 7 में भी फॉलो होंगी, क्योंकि ये सेटिंग कभी नहीं चेंज होती, ठीक है। थोड़ा सा इसका क्या कहते हैं, यूज़र इंटरफेस खाली चेंज हुआ है, बट सारी चीज़ें वही हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको विंडो बटन दबाना है, उसके बाद कंट्रोल पैनल लिखना है। आपको कंट्रोल पैनल लिखना है, उसके बाद इंटर करना है गाइज। यहाँ पर देख सकते हैं कंट्रोल पैनल हमारा खुल गया है। ओके, कुछ इस तरीके से आपका भी कंट्रोल पैनल खुल जाएगा, ठीक है। ओके, तो आपको सिंपली क्या करना है, हमारा कीबोर्ड से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो हम यहाँ पर कीबोर्ड को ढूंढ लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा कीबोर्ड है, तो आपका भी यहीं कहीं पर होगा, तो आप सिंपली उसको ओपन कर लेंगे। ओके, ओपन करते ही कुछ इस तरीके का आपका पॉपअप विंडो खुल के आ जाएगा। सिंपली आपको ध्यान से देखना है कि यहाँ पर ये स्पीड में है, आप स्पीड को इसको सेट कर सकते हैं, लेकिन हम ऐसा कुछ नहीं करने वाले हैं। हम बताने वाले हैं प्रॉब्लम कीबोर्ड की, जो कि न्यूमेरिक बटन काम नहीं कर रही। तो हम सिंपली हार्डवेयर में आते हैं, ठीक है, हार्डवेयर, ठीक है। वहाँ पर एक होता है और आपको यहाँ पर सिंपली दिख जाएगा। अगर आपके पास दो ऑप्शन है, देख सकते हैं हमारे पास इस समय एक ही ऑप्शन है, ठीक है। एक ऑप्शन सेलेक्टेड है, स्टैंडर्ड PS/2 कीवर्ड, ठीक है। तो आपको सिंपली यही वाला सेलेक्ट करना है। अगर कोई दूसरा भी है तो भी, तो आपको ये सेलेक्ट करके क्या करना है, ओके कर लेना। ओके गाइस, ये तो हमारा फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है। सिंपली दूसरा हमारा आ जाते हैं। सिंपली आपको यहाँ पर सिंपली विंडो बटन दबाना है आपको, ठीक है। उसके बाद आपको डिवाइस मैनेजर ढूंढना है, ठीक है। डिवाइस मैनेजर, यहाँ पर जैसे डिवाइस लिखेंगे तैसे ही आ जाएगा यहाँ पर डिवाइस मैनेजर का ऑप्शन। सिंपली आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। डबल क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। गाइस एक चीज़ और बता देते हैं आपके नॉलेज के लिए कि सारी भी डिवाइसेज जितनी भी हैं, जैसे एक देख सकते हैं यहाँ पर ऑडियो, बैटरी, ब्लूटूथ, कैमरा या कुछ भी चीज़ें से रिलेटेड, अगर कोई भी डिवाइस से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है तो आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं डिवाइस मैनेजर से। तो हम सिंपली कीबोर्ड में हमारे प्रॉब्लम है तो हम कीबोर्ड से रिलेटेड चीज़ें देखेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कीबोर्ड का ऑप्शन आपको दिखेगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर एक एरो बटन होगा, तो कुछ इस तरीके से आप क्लिक करना है, सिंपली उस तरीके से। उसके बाद उसके नीचे एक छोटा सा ऑप्शन आ जाएगा, इस जो भी चीज़ है, ठीक है। तो कीबोर्ड के नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ऑप्शन क्या है, स्टैंडर्ड PS/2 कीवर्ड। अगर दूसरा आपको सिलेक्टेड है तो आप प्लीज़ उसको सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। इसी को सेलेक्ट कीजिए, स्टैंडर्ड PS/2 कीवर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली क्या करना है, राइट क्लिक करना है और सेकंड ऑप्शन आपका करना क्या है, अपडेट ड्राइवर पे करना है। ओके, सिंपल यहाँ पर देख सकते हैं सिंपली अपडेट ड्राइवर पे करना है। ओके, कुछ दो ऑप्शन आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पर सिंपली आप जो भी चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पर सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स करेंगे हम सिंपली। ओके, तो यहाँ से ऑटोमेटिक ये ड्राइवर अपना कर लेगा। ओके, अगर यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला हमारा ड्राइवर सेलेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये ड्राइवर देख सकते हैं ये हमारा इंस्टॉल है, ठीक ऑलरेडी। अगर आपका नहीं होता तो यहाँ से इंस्टॉल कर लेता। ओके, तो आई होप आपको इन दोनों में से आपको किसी भी ऑप्शन से आपका ये जो भी कीबोर्ड का की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, हो गया होगा, सॉर्ट हो गया होगा, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो बाय।